बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए कहवा की रेसिपी लेकर आई हूँ। सर्दियों में जो बच्चे स्कूल जाते हैं, ठंडी हवा की वजह से जो उनको नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, उसके अलावा जो बूढ़ों को सर्दियों में खांसी हो जाती है, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, छाती में बलगम हो जाता है, या और भी बहुत सारी इस सर्दी की वजह से जो इन्फेक्शन फैल रहा है, उन सब से अगर आप परेशान हैं तो आप परेशान होना छोड़ दें। अगर आपके सर में दर्द हो जाता है सर्दी की वजह से, या और भी बहुत सारे आपके साथ प्रॉब्लम्स हैं, तो आज मैं जो आपके लिए रेमेडी लेकर आई हूँ, इसको अगर आप बनाकर पी लेते हैं तो तमाम ऐसी बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी। क्योंकि इसमें जो मैं चीज़ें ऐड करूँगी वो चीज़ें आपकी सारी बीमारियों का इलाज होंगी। तो इसको बनाने के लिए आपने सबसे पहले पानी को बॉईल कर लेना है। इसमें आपने मुलट्ठी को कूट कर ऐड कर देना है, छोटा पीस आपने लेना है। और मुलट्ठी से तो आपको पता चल ही गया होगा, अगर जिसको फ़वाइद पता हैं और जिसको नहीं पता तो वो भी जान सकता है कि जो मुलट्ठी है वो आपके गले को साफ़ करती है। उसके अलावा जब आप भारीपन को ख़त्म करती है। उसके अलावा जो मैंने इसमें दालचीनी ऐड की है वो भी नज़ले ज़ुकाम के लिए ख़ास तौर पर बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। उसके अलावा जो मैंने इसमें 2 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची ऐड की है, वो भी आपके गले को साफ़ करती है। उसके अलावा जो छाती में बलगम हो जाता है, खांसी हो जाती है, उसके अलावा जो आपके सर में दर्द हो जाता है नज़ले की वजह से, उन सब को ख़त्म करती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो 2 जवे लहसुन के ऐड किए थे और 4 छोटे टुकड़े जो मैंने अदरक के ऐड किए थे, उससे तो आप यही समझ लें कि अगर आप ये किसी भी चीज़ में ऐड कर देते हैं तो आपके एक तो सेहत अच्छी हो जाएगी, उसके अलावा जो थकान है वो भी ख़त्म हो जाएगी। और ख़ास तौर पर सर्दियों के लिए ये बहुत ही मुफीद होती हैं चीज़ें। इसको आप कहवे में डालकर ज़रूर पिएं। इससे क्या होगा कि आपके जो भी सारी बीमारियां हैं जो ठंडी हवा की वजह से फैल रही हैं, आप ऑफ़िस जाते हैं या बच्चे बाहर स्कूल जाते हैं, उसके अलावा जो आजकल सर्दी बनी हुई है, धूप भी नहीं निकल रही, तो आप इसको बनाकर पी लें। इंशाल्लाह आपका जो गला है वो साफ़ हो जाएगा, नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा। और इसको पीने के बाद जब आप सांस लेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसने कितना अच्छा काम किया है, और ये बिल्कुल जादुई चीज़ है। तो इसके हमने यहाँ पर तैयार कर लिया है। इसको आपने जैसे बॉईल कर लेना है और ये तैयार हो जाएगा। इसको आपने 2 कप में ऐड कर देना है। मैंने यहाँ पर 2 लोगों के लिए तैयार किया है। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए तैयार कर रहे हैं तो आप इसके इंग्रेडिएंट जो हैं वो ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी शहद। 1 टेबलस्पून आपने 1 कप में ऐड कर देना है और इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बस अब देखिएगा, ये मैंने यहाँ पर जो ये रेमेडी तैयार की है, इसमें मैंने शहद भी ऐड कर दिया है, तमाम वो इंग्रेडिएंट ऐड कर दिए हैं जिससे आपके जो इस तरह के जो इन्फेक्शंस फैल रहे हैं सर्दी की वजह से, वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। और जो भी आपकी थकान है, जो भी आपके सर में दर्द हो जाता है नज़ले की वजह से, तमाम ऐसी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। ख़ास तौर पर बूढ़ों के लिए बहुत मुफीद है। उनको सर्दियों में बनाकर पिलाएं, ख़ुद पिएं, एक दफ़ा इसे ट्राई करें तो देखिएगा आपको बहुत सारे इसके फ़वाइद नज़र आएंगे। और यहाँ पर मैंने बहुत सारे इसमें शहद के चम्मच ऐड नहीं किए, बल्कि यहाँ पर मैंने क्लिप्स को डबल कर दिया था। तो आपको इससे लग रहा होगा कि मैंने इसमें काफ़ी ज़्यादा शहद ऐड कर दी है। तो यहाँ पर आपने 1 कप में सिर्फ 1 ही चम्मच शहद को ऐड करना है, और देखिएगा ये किस तरह से जादू का काम करती है। तो अगर आपको आज की मेरी ये रेमेडी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट भी कर दें, और ये भी बताएं कि आपको नेक्स्ट किस चीज़ की ज़रूरत है। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।